नमस्कार दोस्तों, देखिए पार्कर प्लांट है जिसका स्विच अंदर जाम हो चुका है। इसको चेक करें, देखिए कितना साउंड आ रहा है इसमें। चालू कर रखे हैं, आवाज़ आ रहा है इसका। अब इसको ऑपरेटर साहब चेक करेंगे। चढ़ के ऊपर गेट खोल के देखिए कर रहे हैं। ऐसे ऐसे 4 गेट है, इसको खोल के सारा चेक करना पड़ेगा क्या दिक्कत आ रही है इसमें। देखिए अगली चढ़ गए, दूसरा गेट खोलेंगे, खोल के चेक करेंगे इसको। इसमें आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, चलाने के बाद आवाज़ आ रहा। ऐसा लग रहा है कोई इसका ब्लेड वगैरह टूट कर घिस रहा है उसी में। तो कोई हैंगर वायरिंग उसकी जो है कि डैमेज हो चुकी है, उसको चेक करेंगे।